साथियों, बोला भाला मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आरक्षण आपको भी मिलता है, आप समझ नहीं पाते हैं और इन्हीं मनवादी लोगों के साथ मिलकर के अपने हक और अधिकारों को समाप्त करने सड़कों पर उतर आते हैं। विचार करिए, मनोहर साहब ने पूरे 40 दिनों तक लाठियां खाई है दिल्ली में। यही जोगा मुसाहिब में 4 भाई मारे गए थे आरक्षण को दिलवाने के चक्कर में। 4 भाई जोगा मुसाहिब में, जो पुराने साथी हैं वो जानते होंगे, 4 लोग मारे गए थे। तब मनोहर साहब ने 40 दिनों तक लाठियां खा करके पिछड़े समाज को 27% आरक्षण दिलवाया था। और पिछड़ा समाज ये सोचता है कि ये आरक्षण सिर्फ चमार खाते हैं। ऐसा नहीं है मेरे भाई, चमार नहीं, पूरे शेड्यूल कास्ट में 66 जातियां आती हैं और 66 जातियां आरक्षण पाती हैं। इसके सिवाय 27% आरक्षण जो ओबीसी समाज, पिछड़ा समाज हमारा है, 27% आरक्षण पाता है। लेकिन अभी आपको सोचना है, जो मंडल कमीशन की रिपोर्ट थी, उस मंडल कमीशन की रिपोर्ट में आपको आरक्षण की व्यवस्था 52% थी। आप समझ नहीं पाए इस बात को, क्योंकि आपकी संख्या ज्यादा है। और मनोहर साहब ने नारा भी लगाया था कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी, लेकिन आप समझ नहीं पाए। इन्होंने ये भी नारा लगाया था कि मंडल कमीशन लागू करो, वरना कुर्सी खाली करो, लेकिन आप समझ नहीं पाए इस चीज को। तो हम कहना चाहते हैं पिछड़े समाज के लोगों कि आप मंदिर के झगड़ा छोड़ो, जो राम मंदिर की लड़ाई लड़ना चाहते हैं उसको छोड़ो और आकर के अपने अधिकारों की लड़ाई लड़ो। और चलो हम सर पर अपन बांध कर चलते हैं तुम्हारे अधिकारों के लिए, और चल करके तुम्हारा पूरे 85% आरक्षण लिया जाए। हम अपील करना चाहते हैं पिछड़े समाज के लोगों से। हम ज्यादा कुछ कहना नहीं चाहते हैं, मेरी तबीयत भी खराब है। तो जो लोग, कुछ लोग हैं कि संविधान बदलने की बात करते हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि मंत्री ने कहा कि हम तो सत्ता में इसलिए आए हैं कि संविधान बदलना चाहते हैं। तो हम उनसे कहना चाहते हैं कि संविधान जब लिखने का वक्त था तो पता नहीं कहाँ चले गए थे, और आज संविधान बदल रहा है। एक जीएसटी बिल आया है, साल भर में 359 दिन होता है और 350 संशोधन कर दिया गया है जीएसटी के बिल में। एक ढंग की जीएसटी बिल पास नहीं हो पाई, ये संविधान बदलने चले हैं। तो उनसे कहना चाहते हैं कि धूल चटा दो उनकी धो को, धूल चटा दो उनकी धो को जो घर में घुसकर घात करे, धूल चटा दो उनकी धो को जो घर में घुसकर घात करे, और जीभ काट लो, जीभ नहीं गला काट लो उन कुत्तों की जो संविधान के खिलाफ बात करे, संविधान के खिलाफ बात करे। नमो बुद्धाय।